3 सिनेमैटिक साउंड इफेक्ट जिन्हें यूज करके आप अपनी वीडियोस की क्वालिटी को और भी अच्छा बना सकते हैं। तो इस रील को सेव कर लो ताकि ये टिप बाद में भूल ना जाओ। सबसे पहले है ज़ैप साउंड इफेक्ट। ये साउंड इफेक्ट इलेक्ट्रिसिटी के क्रैकिंग जैसे होते हैं और इन्हें मोस्टली फ्यूचरिस्टिक सीन्स या फिर साइंस फिक्शन सीन्स में यूज किया जाता है। सेकंड है एलियन एटमॉस्फेयर साउंड इफेक्ट। ये किसी और दुनिया के ही साउंड्स लगते हैं और इन्हें मोस्टली यूज किया जाता है उन वीडियोस के अंदर जहां हमें स्पेस दिखाना होता है। थर्ड है रैपिड हार्टबीट साउंड इफेक्ट। ये साउंड इफेक्ट मोस्टली यूज किया जाता है उन सीन्स के अंदर जहां पे अर्जेंसी या फिर एंजाइटी को क्रिएट करना है। इस तरह के और भी साउंड डिजाइन को जानने के लिए हमारे इंस्टाग्राम पेज को फॉलो कर लीजिए।